खांसी जुकाम हर बदलते मौसम के साथ आने वाली एक समस्या है। खांसी बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन, एलर्जी या ठंड के कारण हो सकती है। इन समस्याओं से निजात पाने के लिए आप अपनी किचन में मौजूद घरेलू नुस्खों की मदद ले सकती हैं। चलिए जानते हैं सर्दी खांसी जुकाम से निजात पाने के लिए घरेलू नुस्खे। चलिए जानते हैं सर्दी खांसी जुकाम होने पर किन घरेलू नुस्खों को अपनाना चाहिए। बदलते मौसम के साथ ही सर्दी खांसी और जुकाम होने की समस्या आम बात है। इसके चलते गले में दर्द और फ्लू की दिक्कत भी बढ़ जाती है। हालांकि खांसी जुकाम किसी भी मौसम में हो सकते हैं, लेकिन इन छोटी समस्याओं के लिए हर बार डॉक्टर के पास जाना जरूरी नहीं है, क्योंकि इनका इलाज हमारी किचन में ही मौजूद होता है। खांसी, सर्दी और जुकाम होने पर आज भी कई भारतीय किचन में मौजूद इंग्रेडिएंट पर ही भरोसा करते हैं। ये इंग्रेडिएंट कई स्वास्थ्य लाभ भी देते हैं। हमारी रसोई में, हमारी किचन में ही ऐसे बहुत सी घरेलू नुस्खे मौजूद हैं जिनसे सर्दी, जुकाम और खांसी जैसी छोटी मोटी समस्याओं को आसानी से दूर किया जा सकता है। आइए आपको बताते हैं खांसी जुकाम में रामबाण। पहला, अदरक की चाय। औषधीय गुणों से भरपूर अदरक की चाय आज भी कई भारतीयों के घरों की पहली पसंदीदा चाय है। जिसके दिन की शुरुआत अदरक की चाय की चुस्कियों से होती है। ये पीने में जितनी स्वादिष्ट है, उतनी ही सेहत के लिए फायदेमंद भी होती है। इसके सेवन से आप सर्दी, खांसी व जुकाम जैसी समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। इसके कई फायदे हैं, जैसे इस चाय के सेवन से आप अपनी बहती हुई नाक पर काबू पा सकते हैं। साथ ही ये श्वसन पथ से कफ को बाहर भी निकालती है। आंवला का सेवन। खांसी के लिए आंवला काफ़ी असरदार माना जाता है। आपको बता दें कि विटामिन सी से भरपूर आंवला ब्लड सर्कुलेशन को बेहतर बनाने में आंवला का सबसे बड़ा हाथ होता है। अपने खाने में आंवला शामिल कर आप एंटीऑक्सीडेंट का सोर्स बढ़ा सकते हैं। यह आपकी इम्यूनिटी को भी मजबूत करने में मदद करता है। शहद का सेवन। शहद का सेवन कई तरीके से किया जा सकता है, जो सेहत को कई तरह से फ़ायदा पहुंचाता है। अगर किसी को बहुत ज़्यादा खांसी की समस्या हो रही है, तो ऐसे में अदरक के साथ शहद का सेवन करें। इससे जुकाम पर काफ़ी जल्दी असर होता है। खांसी के लिए रामबाण दवा है तुलसी। खांसी की दवा के रूप में तुलसी का इस्तेमाल किया जाता है। इसके लिए आप तुलसी के पत्तों का रस निकालकर पिएं। ये काफ़ी फायदेमंद है। ये खांसी ठीक करने का काफ़ी कारगर उपाय है। एलोवेरा। बड़ों की खांसी हो या बच्चों की खांसी हो, सभी में एलोवेरा का रस और शहद का मिश्रण काफ़ी असरदार माना जाता है। यह खांसी की बहुत लाभकारी दवा मानी जाती है। अलसी। अलसी की मदद से आप सर्दी, खांसी और जुकाम जैसी परेशानियों से छुटकारा पा सकते हैं। इसके लिए आप अलसी के बीजों को मोटा होने तक उबालें और उसमें नींबू का रस व शहद मिलाएं। इस मिश्रण का सेवन खांसी से आपको आराम दिलाता है। हल्दी दूध। यह डाइट, थ्रोट संक्रमण और ज़्यादातर प्रकार की खांसी के लिए अच्छा काम करता है। इसके अलावा हल्दी को डाइट में शामिल करने पर इम्यूनिटी बढ़ाने और बीमारी से बचाने के लिए जाना जाता है। एक गिलास गर्म दूध और हल्की सी हल्दी डालकर उस दूध को पिए और आपका गला कुछ ही समय में ठीक हो जाएगा। सेब का सिरका। बता दें कि सेब का सिरका कई घरेलू उपाय में इस्तेमाल किया जाता है। सेब का सिरका खांसी की बहुत अच्छी दवा मानी जाती है। एक हिस्सा कच्चा बिना छाना हुआ सेब का सिरका और 2 हिस्से ठंडा पानी मिला लो। 2 पट्टियां भिगोएं। इन्हें निचोड़कर एक को माथे पर और एक को पेट पर रखें। 10-10 मिनट के बाद पट्टियां बदलते रहें। इस प्रक्रिया को बुखार कम होने तक दोहराएं। गुनगुना पानी। सर्दी, खांसी, जुकाम होने पर गुनगुना पानी ही पिएं। दरअसल गुनगुना पानी आम सर्दी, खांसी और गले में खराश से लड़ने में मदद करता है। गुनगुना पानी गले में सूजन को कम करता है और शरीर से इन्फेक्शन को बाहर निकालता है।
अदरक और नमक एक साथ उपयोग कर आप सर्दी, खांसी व जुखाम से राहत पा सकते हैं। इसके लिए आप अदरक को छोटे टुकड़ों में काटें और उसमें नमक मिलाएं। अब एक एक कर इसे खाएं। इसके रस से आपका गला खुल जाएगा और नमक से कीटाणु भी मर जाएंगे। तो दोस्तों, आपको वीडियो कैसी लगी? अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा। धन्यवाद।